दादी कोई पुरानी एलर्जी का देसी इलाज बताओ। हाँ इलाज मैं बताऊंगी वे। बताओ। गेरू गाँव का घी में पीस के खूब नाना पहले नाना कुट्टा उसमें। हाँ। और फिर देसी घी गाँव का ताकर उसको मैं घेर के हाँ। और निर्णावासी पी के अच्छा। और 2 नून के कांडे पी कर फिर चाय पी ले। अच्छा। कदे भी नहीं रहा 3 दिन का तो करके देख ले ना। हाँ। 5-7 दिन पीने में पूरा इलाज। अच्छा अच्छा आराम हो जाएगा दादी। और जमा पक्का। ठीक है दादी। कितनी पुरानी हो। ठीक है दादी। एलर्जी हो गई थी हमने पे आया था यो दादी ने देसी नुस्खा बता दिया भाई। पुरानी तो पुरानी एलर्जी जिसका भी हो अपने ले लियो, इलाज सही करे दादी। देसी नुस्खे बतावे दादी, देसी दवाई भी देवे है। जिसके भी पुरानी एलर्जी हो अपने घर बना कर ले लियो। 10 रुपया की है तो घनी पीछा की भी ना आती। राम राम जी।